They tell me that I'm never gonna make it. So hey guys, you're watching That Video Mr. Aman and welcome back to my YouTube channel. So आज हम जाने वाले हैं H&M पे. उसके दोनों रीजन है. एक तो कल मेरा बर्थडे है एंड सेकेंड रीजन ये है कि मुझे अपना साइज H&M के ऑनलाइन स्टोर एंड मिंत्रा पे भी नहीं मिला. सो मैं सिर्फ चेक करने जा रहा हूँ कि वहाँ पे है या नहीं. अगर मुझे जो टी शर्ट पसंद है मुझे नहीं मिलता H&M के ऑफलाइन स्टोर पे, सो डेफिनेटली आई हैव टू बाय समथिंग एल्स. बट मुझे वो चाहिए, देखते कि वहाँ पे मिलता है कि नहीं. सो कल मेरा बर्थडे है, सो विश मी in the comment section happy birthday and all the wishes ki main jaldi se jaldi grow up karu and all these things, all the good things. So now mujhe nikalna hai kyunki I am late. Mujhe 11 baje nikalna tha and now it's 12:10. So मैं बैठने वाला हूँ आज फॉर श्योर. सो आई एम रेडी ऑलमोस्ट. सिर्फ मुझे पैसा लेना है एंड निकलना है. सो एंड वन मोर थिंग दैट अगर आप इस टाइम पे निकल रहे हैं सो मेक श्योर टू वेयर अ मास्क बिकॉज कोरोना स्प्रेड कर रहा है. सो मेक श्योर दैट एंड आई विल सी यू सून जब मैं फूल बागान पहुँचूंगा. Could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody. So now you're at MG Road Metro. So yahan se hum Park Street jayenge. Park Street ke baad jayenge H&M pe. Wahan se kaise jayenge? Wahan pe jaake batayenge. So let's just go and ticket counter pe chalte hain and ticket karte hain. Fir metro pakadte hain. Chaliye. For the ages, 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't get the fuck out of my way, then got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing. Yeah, they tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something. We are now going to H&M. और बहुत बारिश हो रही है अभी. एंड आपको पार्क स्ट्रीट उतर के पैडल करीब और तो मिनट करीब 15 मिनट पैदल चल के फिर H&M आएगा. तो आप अगर पार्क स्ट्रीट पर उतरते हो तो वहाँ से अब गूगल मैप से देख के पैदल चले आ सकते हो. सो हम अभी जा रहे हैं एंड बहुत तेज बारिश हो रहा है. सो चलिए चलते हैं एंड जाके मिलते हैं H&M के सामने. वाना से समथिंग आउट. तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं H&M पे. ये रहा, तो चलिए चलते हैं. Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. सॉरी, हम अभी लिफ्ट पे एंड जा रहे हैं मेन सेक्शन पे. Keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my left. So now I'm in the fitting room. तो ये यहाँ पे पड़ा हुआ था. सो आई जस्ट ट्राइड इट ऑन. आई थिंक इट्स लुक गुड ऑन मी. इसका एक साइज छोटा मिलेगा तो आई थिंक इट विल बी लुकिंग गुड. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make.
So we are done with our shopping. Let's go home. Wanna say something? No. You all are tired now. Oh, bye. We both are tired now. Hi. So we go home and then आपको दिखा दे क्या क्या शॉपिंग की है. बाय. Hi guys, I'm back home and मैं नहा धो के एकदम फ्रेश हो चुका हूँ and now it's time for the haul. मैंने क्या क्या शॉपिंग किया है मैं सब कुछ दिखाऊंगा. It's going to be a try and kind of haul. So first मैंने जो चीज़ लिया है वो ये है एक ये स्टोन ग्रे कलर का स्वेटशर्ट. आई नो आप सोच रहे हैं कि इस गर्मी में स्वेटशर्ट क्यों लिया मैंने, तो उसका एक रीज़न है क्योंकि मुझे ना इसके बाद मतलब अगस्त के लास्ट में मेरा एक ट्रिप प्लान है, सो उसके लिए मैंने ये बाय किया है. वो कहाँ है वो तो मैं बाद में बताऊँगा जब समय आएगा. सो मैंने ये लिया है. इसका प्राइस है 799. द थिंग इज कि मैं फर्स्ट ब्लैक लिया था, आपने पहले देखा होगा कि ब्लैक लिया था एंड देन मैंने सोचा कि मैं हमेशा ही ब्लैक चीज़ें ही पहनता हूँ. सो आई थॉट कि ओके चलो कुछ डिफरेंट ट्राई कर दो. तो मुझे ये पसंद हुआ था एंड वन ग्रीन वाला पसंद हुआ था. मैं सबका लिंक एंड फोटो यहाँ पे दे दूंगा कि मुझे क्या क्या पसंद आया था. सो द थिंग इज कि ग्रीन मेरे ऊपर उतना शूट नहीं करता जितना ये कलर. हालांकि मैंने इसको अभी तक ट्राई नहीं किया है, मैं ट्राई करूंगा एंड दिखाऊंगा आपको कि मुझे कैसा लग रहा है. हालांकि इसका जो क्वालिटी है इट्स प्रेटी गुड. जो ब्लैक था वो भी मुझे बहुत ही पसंद है. हाँ मैं उसको ज़रूर खरीदूंगा बाद में, लेकिन अभी के लिए मैंने ये खरीदा है एंड दिस इज कॉस्ट मी अराउंड 799 एंड यू कैन सी इट्स वेरी कंफर्टेबल एंड आई कैन डू वट एवर आई वॉन्ट डू. एंड का लिंक जो H&M का ऑनलाइन लिंक होता है वो एंड मिंत्रा पे भी अगर अवेलेबल हुआ तो मैं उसका भी लिंक नीचे दे दूंगा. सो मेक श्योर टू चेक द डिस्क्रिप्शन, वहाँ पे सब कुछ मेंशन है. सो या लेट्स मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट थिंग. एंड सेकेंड जो चीज़ मैंने लिया है वो है एक ओवर साइज काइंड ऑफ ऑरेंज टी शर्ट. सॉरी उल्टा है. तो ये एक्चुअली इसका साइज है XL बट आई लव्ड इट क्योंकि मुझे ये पहन के जो अच्छा लग रहा था ना, यू कैन सी एंड इट्स कॉस्ट मी 499 मतलब 500 एक रुपया कम क्यों करता है ऐसा मुझे पता नहीं. तो ये मैंने लिया. अभी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा हो, आप जाके चेक कर लीजिए एंड इट्स सुपर कंफर्टेबल लाइक सुपर वर्सेटाइल. आई कैन शो यू हाउ यू कैन स्टाइल सच काइंड ऑफ ओवरसाइज टी शर्ट इन माई नेक्स्ट वीडियो और मे बी इन रील इंस्टाग्राम रील. सो मेक श्योर टू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, लिंक डाउन बिलो. दिस इज द हैंडल नेम. सो या लेट्स मूव ऑन टू अ थर्ड एंड फाइनल चीज जो मैंने लिया है. तो थर्ड जो चीज़ है वो है एक ए नॉर्मल ब्लैक रेगुलर साइज टी शर्ट क्योंकि यू नो हाउ इम्पॉर्टेंट इज अ प्लेन ब्लैक टी शर्ट इज. सो मेरे पास नहीं था, मतलब था उसका कलर लाइक फेड हो गया था, तो मुझे ये लेना था एंड इस पे ये मुझे 399 का पड़ा. हालांकि इसका एक ओवर साइज भी आता है, उसका प्राइस अराउंड 800 है. सो मैंने वो नहीं लिया क्योंकि वो स्टोर पे अवेलेबल नहीं था एंड ऑनलाइन स्टोर पे भी नहीं था. सो ओके सो मैंने ये लिया है. यू कैन सी हाउ वर्सेटाइल इट इज. तो मैंने ये तीनों चीज़ें H&M से लिया है एंड मुझे और जो जो चीज़ मतलब वहाँ पे देख के पसंद आया था वो सारे चीज़ का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा. सो मेक श्योर टू चेक द डिस्क्रिप्शन एंड दैट्स इट फॉर टुडे. बाय बाय, आई विल सी यू सून इन माय नेक्स्ट ब्लॉग एंड मेरे इंस्टा का रील देखना मत भूलिएगा इन सब के बारे में. सो या बाय बाय, आई विल सी यू सून इन माय नेक्स्ट वीडियो. अगर आपके मन में भी ऐसी कोई शॉपिंग मॉल है जिसका प्रोडक्ट आप ट्राई करना चाहते हो एंड उसका प्राइसिंग वगैरह जानना है तो कमेंट डाउन बिलो. और मैं अभी प्लान करूँ वेस्ट साइड जाने का क्योंकि वहाँ के कुछ चीज़ें मुझे ट्राई आउट करना है. तो यू वॉन्ट टू सी द वेस्ट साइड वाला ब्लॉग फुल्ली. हालांकि मैंने H&M पे जाके इतना ब्लॉग नहीं कर पाया कि इस चीज़ का प्राइसिंग कितना है क्योंकि वहाँ पे अलाउड नहीं होता है ब्लॉग करना. एंड द थिंग इज मैं इतना कन्फ्यूज था और मुझे कुछ नहीं मिल रहा था क्योंकि सेल का सीजन अभी अभी ख़त्म हुआ. सो यू नो कि सेल के बाद कुछ मिलना बहुत इम्पॉसिबल हो जाता है, तो मुझे तो नहीं मिला. मतलब जो कुछ भी मिला ये सब मुझे पसंद आया बेसिकली. एंड द थिंग इज कि अगर आप पहली बार H&M पे जा रहे हैं तो वो आपको 10% मेंबरशिप का डिस्काउंट देगा. तो इट्स सबको मिला के मेरा बिल हुआ था 1700 एंड वहाँ पे मुझे 10% करके अराउंड 14 समथिंग आया था. सो
दैट्स इट, बाय बाय, आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो, एंड तब तक के लिए सब्सक्राइब करो एंड ऑल्सो विश मी हैप्पी बर्थडे, क्योंकि कल मेरा बर्थडे है एंड ये ब्लॉग आप कल ही देख रहे होंगे. सी यू, बाय, लॉट्स ऑफ लव.